Okay, students, today I am going to explain Kirchhoff's law. Okay, in previous class we have studied Ohm's law. All of you know that. It means I want to say about the students concerned with electrical field, electrical engineering field. All of you are familiar with this Ohm's law. This is what? This is the building block of electrical engineering. This is the most fundamental law of electricity. All of you know. Then, whether it is too much helpful or not for all the circuits. When we talk about simple circuits, okay, like when we are interested in finding out the current or potential drop across any branch, then Ohm's law is it deals with the simple electrical circuits. Okay, but when we are going to study about the circuits containing more than one EMF source, एक EMF से ज्यादा सोर्स, then it is difficult to solve that electrical network with the help of Ohm's law. Okay? जैसे क्या है कि सिंपल सर्किट है तो Ohm's law तो चलेगा क्या, उसी से हम लोग करते हैं. ब्रांच करंट निकालना है, ब्रांच वोल्टेज निकालना है ना, मतलब पीडी ऑफ पोटेंशियल ड्रॉप ऑफ ब्रांच करंट, ब्रांच एनी ब्रांच, देन देयर Ohm's law इज सफिशियंट knowledge. If you know Ohm's law, that type of knowledge is sufficient. But when we have been given some difficult circuit, it means it contains more than one EMF source, then it is difficult to solve the given circuit with the help of Ohm's law. Then here, what is useful? Actually, here Kirchhoff's laws are helpful now. Then, what are Kirchhoff's laws? We know that there are two laws of Kirchhoff. What are those two laws? Let us say this to be first law. First law. Second law. Okay, first law, of this is known as Kirchhoff's current law. Actually, this law is concerned with current. Okay, this is known as Kirchhoff's current law. Or we say this to be, in short, we say KCL. Kirchhoff's current law, or this is all already this is already known as Young's rule also. KCL is Kirchhoff's current law is also known as Young's rule. Why Young's rule? I will explain. And second law is known as Kirchhoff's voltage law. Okay. It is known as Kirchhoff's voltage. Okay? In short, this is known as Kirchhoff's voltage law. Okay? This is also known as loop rule. Loop or mesh. Previous classes I have explained you loop mesh current method. This takes the help of this thing here. Okay. Then these are the two laws. Now let us discuss what are Kirchhoff's current law, what is Kirchhoff's voltage law. Okay. Then come at Kirchhoff's current.
Kirchhoff's current law, KCL. Okay. You say it, Kirchhoff current law of KCL. What is this? It states that in any conductor network, क्या है इसका स्टेटमेंट? In any network of conductors, network of conductors, okay, the algebraic sum of the currents meeting at a point is G. Okay. Now, at first, what is the thing here? Network of conductors. First thing to understand. हम लोग बारी बारी से एक एक चीज को समझना है ना. एक चीज हमको समझना है क्या है, नेटवर्क ऑफ कंडक्टर्स आपको हम एक्सप्लेन कर दें. हालांकि बहुत सिंपल रूल है लेकिन आपको एक एक चीज हम कर दें. नेटवर्क ऑफ कंडक्टर, देन अलजेब्रिक सम ऑफ करंट्स एंड मीटिंग एट ए पॉइंट. एक एक पॉइंट आपको हम डिस्कस करें. तो नेटवर्क ऑफ कंडक्टर्स, व्हाट सपोज we have five conductors like this. Okay, we have five conductors. Let us say this. Okay, suppose I1 current is coming at, let us say, this point to be O, that is meeting at a point. All these conductors should meet at a point. Now, this is figure 2, meeting at a point. All the conductors, here what I have told to you, here we have taken 1, 2, 3, 4, 5 conductors. And all conductors are meeting at a point. This is now figure 2, meeting at a point. Okay. Then let us suppose that current I1 is entering at this point, I2 is leaving at this point from this conductor. Okay, यहाँ से क्या है, यहाँ I1 current आ रहा है. Suppose you can take any direction or anything. Suppose I1 current from this conductor is coming to the point O. From point O, from this conductor, I2 current is leaving. मतलब बाहर निकल रहा है, ये अंदर आ रहा है. Incoming means अंदर आ रहा है, leaving means बाहर जा रहा है. Again, from here, I3 is from this conductor, third current is going out. Suppose here, fourth current is entering, and here, fifth current is entering. मतलब क्या हम ले रहे हैं? We have five conductors, and from all the conductors, I1, I2, I3, I4 and I5, there are five currents, and the direction of these are what? From one first conductor, current is entering. From second conductor, current is going out. From this, current is going out. From this, fourth, current is incoming. And from fourth conductor, current is incoming. Then, what I have told you, in any network of conductor, this is the network of conductor. These are the conductors. And you know, network means jar. है ना, बहुत सारा conductor यहाँ मिल रहा है. So you can say this is the conductor. Here, this point is clear to network of conductor. Okay. Then algebraic sum of the currents. Here I1, I2, I3, I4, I5 are the currents.
And what is the algebraic sum? Algebraic sum means if we take the current, suppose incoming current, what we are taking? Suppose we are taking incoming current to be positive. क्या कर रहे हैं हम? आपको क्लियर दिखा देते हैं. We are saying that incoming current, कैसा? जो हमारा करंट अंदर आ रहा है, ये बोलते हैं. ये इनकमिंग है, ये इनकमिंग है, ये इनकमिंग है, अंदर आ रहा है. तो सपोज वे टेक इनकमिंग करंट टू बी पॉजिटिव. क्या कह रहे हैं? इनकमिंग करंट को हम लोग क्या ले रहे हैं? पॉजिटिव. समझ गए? एंड देन आउटगोइंग करंट, ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड. जैसे अंदर आने वाले करंट को हम प्लस ले रहे हैं तो आउटगोइंग को क्या लेंगे? ओके, माइनस, नेगेटिव. समझ गए? देन इफ वी सम ऑल द करंट्स इन सेंस ऑफ पॉजिटिव नेगेटिव, मतलब अंदर आ रहा है उसको हम प्लस कह रहे हैं, बाहर जा रहा है उसको माइनस कह रहे हैं, तो सब का जो हम सम लेते हैं, सबको जोड़ते हैं, टेकिंग पॉइंट इन व्यू ऑफ द कंडक्टर, वेदर इट इज एंटरिंग, इनकमिंग और इट इज गोइंग. ओके, देन द सम, लेट अस नाउ कम हियर. हियर आई वन इज करंट इज पॉजिटिव. ओके, देन हियर वी विल टेक आई वन टू बी, कैसे लेंगे? प्लस लेंगे, इनकमिंग करंट प्लस. आई टू विल बी टेकन एज माइनस. आई थ्री इज माइनस. आई फोर इज इनकमिंग. आई फोर इज व्हाट? दिस इज विथ प्लस साइन. ओके, दिस इज विथ प्लस साइन. एंड आई फाइव इज अगेन विथ प्लस. देन द सम ऑफ ऑल दिस आई वन, आई टू, आई थ्री, आई फोर, आई फाइव, देयर आई वन इज पॉजिटिव, आई टू इज निगेटिव, आई थ्री इज निगेटिव, आई फोर इज पॉजिटिव, आई फाइव इज पॉजिटिव. देन दिस इज द अलजेब्रिक. क्या हो गया कि हम जब उसका प्लस माइनस कंसिडर करते हुए क्या करते हैं? सम लेते हैं. इसको हम लोग क्या कहते हैं? बीजगणितीय योग. ओके, सबको हम जोड़ रहे हैं लेकिन कंसीडर कर रहे हैं डायरेक्शन. देन दिस इज द रूल, दिस इज द लॉ दैट विच ऑफ स्कैलर. ओके, आई वन माइनस आई टू माइनस आई थ्री प्लस आई फाइव फोर प्लस आई फाइव इज इक्वल टू जीरो. एंड नाउ लेट अस सी हियर, सब हम क्या करें? प्लस वाला को एक तरफ रखते हैं. आई वन प्लस आई फोर प्लस आई फाइव इक्वल टू व्हाट? आई टू प्लस आई, है ना? ऐसे भी लिख सकते हैं. इसको इधर ले आए, इसको इधर ले आए, तो क्या बच गया? आई वन प्लस आई फाइव फोर प्लस आई फाइव इक्वल टू आई टू प्लस आई. यहां देखिए, आई वन इज इनकमिंग, आई फोर इज इनकमिंग एंड आई फाइव इज इनकमिंग. That then we can write it here that sum of incoming currents, sum of incoming currents, सब तीनों का जोड़ है is equal to, यहां देखिए I2 is, I2 is outgoing, I3 is outgoing current, then we can write sum of outgoing currents. Then you can also define this law. इस लॉ को हम दूसरे ढंग से कैसे कहेंगे? सम ऑफ इनकमिंग करंट, जितना इनकमिंग करंट है उन लोग को एक साथ ले लीजिए, सबको जोड़ दीजिए. एंड सम ऑफ आउटगोइंग करंट, जितना बाहर वाला करंट है निकल रहा है उसको जोड़ दीजिए. बोथ विल बी इक्वल. सम ऑफ इनकमिंग करंट इक्वल टू सम ऑफ आउटगोइंग करंट. इसी लॉ को ऐसे भी आप याद कर सकते हैं. ओके, इट इज क्लियर टू यू नाउ? नाउ कम बैक Kirchhoff's voltage law. Okay, what is this? Here what we have seen? Here we have seen that this was related with what? This is related. After
ये जो रिलेटेड था किरचॉफ्स वोल्टेज ला, किरचॉफ्स वोल्टेज ला रिलेटेड, किरचॉफ्स करंट ला किसी से रिलेटेड था, कंडक्टर मीटिंग एट ए पॉइंट, सारा कंडक्टर एक जगह मिल रहा था एंड किरचॉफ्स वोल्टेज ला इज रिलेटेड विथ द विथ ए एनी क्लोज सर्किट। कैसे रिलेटेड है? क्लोज सर्किट से। सर्किट समझते हैं ऑल ऑफ यू आर द स्टूडेंट्स ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, ऑब्वियसली यू अंडरस्टैंड द इलेक्ट्रिकल सर्किट। सपोज वी टेक ए सर्किट रिलेटेड विद हैविंग कंसिस्टिंग ऑफ टू ईएमएफ सोर्स, हमारा दो ईएमएफ सोर्स है और तीन रेजिस्टेंस है। लेट अस टेक दिस, सपोज दिस इज द सर्किट हैविंग ई वन एज ए ईएमएफ सोर्स, हियर है करंट आई वन रेजिस्टेंस इज आर वन, हेयर द अदर रेजिस्टेंस इज आर टू, ओके हेयर फ्रॉम हेयर देयर इज करंट आई टू इन गोइंग इन साइड एंड लेट अस टेक दिस टू बी ईएमएफ सोर्स इन टू एंड हेयर अगेन रेजिस्टेंस एंड ईएमएफ सोर्स and R1, R2, R3 and this is okay. Here let us take that current going in I3 is okay. So क्या है, हम तो लोग एक सर्किट ले रहे हैं, what is in circuit, this circuit let us understand the circuit at first, है ना। सर्किट जब आप एक बार देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, फिर इट इज टू मच इजी टू अंडरस्टैंड। तो हम क्या देख रहे हैं कि एक्चुअली इट कंसिस्ट ऑफ थ्री ईएमएफ सोर्सेस, E1, E2, E3, तीन वोल्टेज सोर्स है। नाउ हेयर देयर आर थ्री रेजिस्टेंसेस R1, R2 एंड R3, ओके फ्रॉम R1 रजिस्टर R1 I1 करंट इज पासिंग, हुज डायरेक्शन इज व्हाट, क्लॉकवाइज, यहाँ क्लॉकवाइज है, यहाँ आपका I2 करंट इज पासिंग थ्रू द रेजिस्टेंस R2, दिस डायरेक्शन इज वर्क दैट इज एंटी क्लॉक वाइज, ऐसे है ना ये, एंड हेयर द रेजिस्टेंस R3 फ्रॉम हिज I3 करंट इज पॉसिबल, देन डायरेक्शन इज वर्क दैट इज दिस वन क्लॉक वाइज। देन व्हाट आई हैव टोल्ड टू यू इन प्रीवियस क्लास, क्या बताए थे कि जब हम करंट का डायरेक्शन क्या लेंगे, क्लॉक वाइज लेंगे, देन द प्रोडक्ट, पहले अभी आप साइन कन्वेंशन बता रहे हैं, लॉ नहीं अभी बताए, लॉ बताते हैं। तो व्हाट आई हैव टोल्ड टू यू इन प्रीवियस क्लास, इन व्हाट, ओम्स लॉ एंड ग्रुपिंग ऑफ रेजिस्टेंस, ओके आप लास्ट वीडियोस देख सकते हैं, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा और शायद आप देखे भी होंगे। तो यहां हम साइन कन्वेंशन बता रहे हैं, कैसे इक्वेशन में लिखते हैं पहले रेजिस्टेंस का, प्रोडक्ट का, इसके थ्रो पीडी कितना होगा, R1 इंटू I1, डायरेक्शन क्या लेंगे, अगर क्लॉकवाइज है तो माइनस, अपोजिट है करंट का डायरेक्शन एंटी क्लॉक तो प्लस, ओके ये तो आपका हो गया। ये हम फिर से समझाएंगे आपको, करंट का डायरेक्शन क्लॉकवाइज है तो उसके थ्रो अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप क्या लेंगे, निगेटिव, और एंटी क्लॉक है तो उसके थ्रो उसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप क्या लेंगे, पॉजिटिव, ओके। नाउ कम है ईएमएफ सोर्सेस, सपोज वी गो इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, देन द सिंबल विच कम्स लेटर ऑन, हम क्या बताए थे आपको कि ईएमएफ सोर्स का जो सिंबल, कौन सा सिंबल, माइनस प्लस, बाद में जो आएगा उसको हम लोग कंसीडर करेंगे। सपोज यहां से चल रहे हैं ऐसे क्लॉकवाइज, तो ये बाद में, ये पहले आया बाद में ईवन, तो इसको क्या लेंगे, प्लस, यहाँ आ गए ए वाला है ना क्लॉकवाइज आए, यहाँ आए तो बाद में सिंबल क्या आ रहा है T2 का, माइनस, तो इसको हम माइनस लेंगे, यहाँ फिर यहाँ आ रहे हैं तो ए वाला हमारा प्लस वाला बाद में आ रहा है, तो इसको कैसे लेंगे, प्लस, ओके। यू हैव अंडरस्टूड द साइन कन्वेंशन, साइन कन्वेंशन समझ गया, साइन कन्वेंशन समझते हैं ना,
जो डायरेक्शन हम लेते हैं उसको हम लोग क्या करते हैं, साइन कन्वेंशन, चिन्ह कैसे ले रहे हैं। ओके, नाउ कमेंट व्हाट इज किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, है ना। अब हम किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, दिस इज नोन अंडर दी ऑल्सो नोन एज व्हाट, कैसे इसको आप कैसे जानते हैं, के वी एल, शॉर्ट में कैसे बोलते हैं, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, के वी एल, के वी एल। इसको एक और कौन सा नियम बोलते हैं, इसको बोलते हैं लूप मेथड। व्हाई लूप मेथड, इन सर्किट वी यूज दिस थिंग, दिस थिंग, देयरफॉर दिस इज नोन एज लूप और मेस। यू कैन से मेस मेथड, लूप मेथड, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ मेथड। ओके, देन व्हाट इज द स्टेटमेंट ऑफ दिस किरचॉफ्स वोल्टेज, दिस सेज दैट इन एन, दिस इज ट्रू फॉर व्हाट, आप देखिए गौर करिएगा इसमें, किरचॉफ्स करंट लॉ वाज एप्लीकेबल इन व्हेन कंडक्टर्स, सो मेनी कंडक्टर्स वर देयर मीटिंग एट ए पॉइंट, है ना। किरचॉफ्स करंट लॉ में हम क्या ले रहे थे, किरचॉफ्स करंट लॉ में हम ले रहे थे कि जब बहुत सारा कंडक्टर, इन प्रीवियस केस वी हैड टेकन फाइव कंडक्टर्स, देन व्हेन ए नंबर ऑफ कंडक्टर्स आर मीटिंग एट ए पॉइंट, कहां एप्लीकेबल है केसीएल, गौर करिएगा एप्लीकेबल कहां है, तो केसीएल किरचॉफ्स करंट लॉ इज एप्लीकेबल व्हेन टू मेनी कंडक्टर्स आर मीटिंग, देयर इज अ नेटवर्क ऑफ कंडक्टर, है ना, और वहां हम लेते हैं सारा करंट का सम। यहां क्या है, दिस इज केवीएल इज एप्लीकेबल इन वेयर, दिस इज एप्लीकेबल इन केस ऑफ, इन केस ऑफ व्हाट, दिस इज एप्लीकेबल इन केस ऑफ ए क्लोज सर्किट, जब हमारा सर्किट क्लोज होगा वहां इलेक्ट्रिकल नेटवर्क, कंडक्टर का नेटवर्क है, यहां हमारा क्लोज सर्किट होना चाहिए, समझ गए। वेयर इट इज एप्लीकेबल, केवीएल इज एप्लीकेबल इन केस ऑफ लूप और क्लोज सर्किट। ओके, फर्स्ट थिंग यू हैव ऑलरेडी अंडरस्टूड साइन कन्वेंशन, देन कम एट द स्टेटमेंट, व्हाट इज द स्टेटमेंट, दिस सेज दैट द प्रोडक्ट ऑफ व्हाट, रेजिस्टेंस, प्रोडक्ट ऑफ रेजिस्टेंस एंड प्रोडक्ट ऑफ रेजिस्टेंस एंड करंट मींस आर, ये लेना प्रोडक्ट ऑफ रेजिस्टेंस एंड करंट, कंडक्ट रेजिस्टेंस एंड करंट, इन दोनों का प्रोडक्ट का सम, यू नो दिस सिंबल सम, सम ऑफ प्रोडक्ट ऑफ आर आई प्लस सम ऑफ ऑल ईएमएफ सोर्सेस वोल्टेज पोटेंशियल्स इज इक्वल टू जीरो, मतलब कि जितना प्रोडक्ट होगा किसका, रेजिस्टेंस कंडक्टर का, इसका प्रोडक्ट, इसका प्रोडक्ट, इसका प्रोडक्ट, सबका सम कर लेंगे और फिर सारा वोल्टेज को सम कर लेंगे। ओके, देन द सम ऑफ प्रोडक्ट ऑफ आर आई एंड सम ऑफ ऑल ईएमएफ सोर्सेस मस्ट बी इक्वल टू जीरो, सब मिला जुला के सारा वोल्टेज कितना हो जाएगा, जीरो होगा, दिस इज योर किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। ओके, नाउ लेट अस राइट हियर द इक्वेशन, यहां आइए, यहां हम लोग क्या देख रहे हैं, यहां लेट अस स्टार्ट फ्रॉम हियर, यहां से शुरू करें, तो हियर व्हाट इज द डायरेक्शन, डायरेक्शन इज क्लॉकवाइज, देन प्रोडक्ट ऑफ आर वन आई वन विल बी व्हाट, आर वन इंटू आई वन, आर वन इंटू आई वन विथ व्हाट, दिस इज इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, दिस विल बी टेकन एज माइनस आर वन आई वन, क्लियर हुआ, यहां प्रोडक्ट क्या हो गया दोनों का, आर वन इंटू आई वन, डायरेक्शन क्या है क्लॉकवाइज, तो दिस विल बी टेकन एज माइनस आर वन आई वन। ओके, नाउ कम हियर, हियर डायरेक्शन इज व्हाट, डायरेक्शन इज अपोजिट, एंटी क्लॉकवाइज,
then what is the product? R2I and the symbol is plus. Okay, यहाँ पर आ गए, अब यहाँ पर आइए. अभी पहले आ रही ले ले रहे, ये हो गया, ये हो गया, अब यहाँ आइए. डायरेक्शन इज हेयर, डायरेक्शन R3 I3 इज क्लॉक वाइज, देन इट विल बी टेकन एज माइनस R3 I3. तीनों का सम हो गया, R I का सम हो गया. अब आइए EMF पर, यहाँ पर, यहाँ जब क्लॉक वाइज जा रहे हैं तो बाद में कौन सा सिंबल मिल रहा है? E1 का प्लस. तो यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे? प्लस E1, है ना. ये बाद में कौन सा सिंबल हो रहा है? ऐसे जा रहे हैं तो ये पहले है, बाद में, बाद वाला लेंगे. दैट सिंबल विच कम्स लेटर ऑन, ये ले लिया. अब यहाँ E1 ले लिया. अब यहाँ पर आइए, यहाँ सोर्स है, आ रहे हैं क्लॉक वाइज, बाद में कौन? क्लॉक वाइज चल रहे हैं ऐसे, तो इसके बाद ये मिल रहा है, तो क्या हो गया? माइनस E2. ये हो गया आपका. अब यहाँ आइए, यहाँ पर क्या है? ये आपका सिंबल बाद में प्लस वाला है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे? प्लस E3 इक्वल टू, दिस इज द सिंपल रिलेशन ऑफ व्हाट गिविंग इट. क्लियर हो गया? एक बार रिपीट करते हुए खत्म करते हैं. RI प्रोडक्ट ले रहे हैं, यहाँ आपका क्लॉक वाइज डायरेक्शन R/I1 माइनस R/I1, यहाँ आपका डायरेक्शन एंटी क्लॉक R2/I2 विथ प्लस, यहाँ आपका डायरेक्शन माइनस क्लॉक वाइज माइनस R/I3. अब यहाँ पर आ जाइए EMF पर, तीनों हो गया RI प्रोडक्ट, है ना. ये आपका हो गया RI प्रोडक्ट ले लिए, RI प्रोडक्ट ले लिए. अब यहाँ आइए E1 कैसे है? क्लॉकवाइज जाते हैं तो पहले ये बाद में कौन आ रहा है? प्लस वाला, प्लस E1. फिर यहाँ पर आ जाइए, क्लॉकवाइज आ रहे हैं, बाद में कौन आ रहा है? माइनस E2 माइनस आ रहा है. फिर यहाँ आ गए, बाद में कौन आ रहा है? प्लस वाला, तो इसको कहेंगे प्लस E2. ओके, इट इज क्लियर टू यू? नाउ आई एम गोइंग टू सॉल्व सम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स रिलेटेड विद दिस. ओके.